जय जगन्नाथ सांग मैंने आज गोटे अलग डिजाइन टाटू देखु एथिरे आखि गोलाप फूल पक्षी सह स्टार मध्य अच्छी अति सुंदर कॉम्बिनेशन। ए टाटूर विभिन्न प्रकार मीनिंग अच्छी जमी गोलाप फूल हूँ प्रेम और सुंदरतार प्रतीक। आउ आखि टाटूर अर्थ हूँ सुरक्षा माने खराब नजर रक्षा। आमती बार्ड बा पक्षी टाटूर अर्थ हूँ स्वतंत्रता बा स्वाधीनता शारीरिक मुक्ति जेहेतु पक्षी उड़ी पारे। हाँ सांग मैंने विभिन्न पक्षी टाटूर विभिन्न अर्थ अच्छी जमी पेचा हूँ बुद्धिर प्रतीक पारा शांति एवं प्रेमर प्रतीक। हाँ सांग मैंने टाटूटा सरीगला आ मीनिंग तो जानले आ केमती है निश्चय जनइबे प्लीज गोटे लाइक करदे।